एक बहुत ऐसा प्रयोग बता रहा हूँ जो डेंगू हो, चिकनगुनिया हो, मलेरिया हो, टाइफाइड हो, वायरल हो या किसी भी प्रकार का बुखार हो। तो प्रणाम। मौसम बदला, गर्मी से बरसात हुई। बरसात के मौसम में ऐसा कोई घर नहीं है जहाँ पर वायरल विद्यमान ना हो। वायरल होने से सबसे पहले हमारा गला खराब होने लगता है, हमको खांसी आती है और खांसी के साथ साथ गला लाल और उसमें सुर्खी आने लगती है। हम लोग कभी इग्नोर करने लगे तो अगले दिन बलगम बहुत ज़्यादा गाढ़ा और साथ में बुखार होने लगता है। और आज के समय में वायरल से शायद ही कोई घर हो जो बचा हो। आज हम आपको बताएंगे कि वायरल से हम कैसे बच सकते हैं। बहुत ही सरल उपाय है। सबसे पहले हमको ऐसे मौसम में बर्फ़ का पानी या फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए। बाज़ार की खाद्य पदार्थ को बिल्कुल त्याज्य करना चाहिए और हमको सिर्फ घर में ही खाना चाहिए। बाहर का बिल्कुल सेवन नहीं करना चाहिए, ख़ास तौर से जंक फूड। जिस चीज़ को खाने के बाद हमारा गला खराब होने के चांस हो, ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। जैसे कि जंक फूड में सिरका है या खटाई है, हमको बचना चाहिए। और साथ ही साथ हमको गुनगुना पानी दिन भर में कम से कम 3 से 4 लीटर पीना चाहिए। यदि हम 3 से 4 लीटर पानी पिएं तो हमारे शरीर में कैसा भी कोई इन्फेक्शन होगा, फ्लशिंग में वह दूर होने लगता है। हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ने लगती है। और सावधानी में ऐसे समय में हमको 5 से 10 पत्ते तुलसी के जरूर नियमित रूप से सेवन करने चाहिए। और कहा भी है कि जो व्यक्ति 5 से 10 पत्र तुलसी के सेवन करे उसको कभी कोई बीमारी नहीं आती। वैसे तो चैत माह निकल गया, यदि कोई व्यक्ति चैत माह में नीम की पत्ती का सेवन करे तो उसको डेंगू, मलेरिया और वायरल किसी कीमत पर नहीं सताता। लेकिन जब दिक्कत आ जाए तो हमको कुछ प्रयोग ऐसे हैं जिनसे हमको बहुत लाभ मिल जाता है। एक बहुत ऐसा प्रयोग बता रहा हूँ जो डेंगू हो, चिकनगुनिया हो, मलेरिया हो, टाइफाइड हो, वायरल हो या किसी भी प्रकार का बुखार हो। आप किसी पंसारी के जाएं, 100 ग्राम खूब कला, कासनी, गिलोय और अजवाइन और 50 ग्राम इसमें काला नमक मिला लें। इन सबको कूटकर चूर्ण तैयार कर लें। 10 ग्राम यदि हम पानी में पका करके 1 गिलास पानी में खूब पका लें और प्रातःकाल इसको सेवन करें, हमारा पेट तो साफ रहेगा ही, साथ ही साथ हर प्रकार के इन्फेक्शन से हमको मुक्ति मिलेगी और कोई सा भी बुखार हो हमको नहीं सताएगा। दूसरा, यदि कोई व्यक्ति इस प्रयोग को कर ले, लेकिन ये प्रयोग थोड़ा सा कड़वा है, सुदर्शन, कुटकी और चिरायता तीनों को संभाग लेकर के चूर्ण तैयार कर लें। इसकी भी 10 ग्राम यदि हम पानी में पका करके सेवन करें तो हमारी इम्यूनिटी पावर तो बढ़ती ही है, साथ ही साथ यदि किसी व्यक्ति की प्लेटलेट्स डाउन हो रही हो तो उसमें भी उसको लाभ मिलता है और बीमारियों से हमको मुक्ति मिलने लगती है। सेंधा नमक हर घर में विद्यमान है। हम सेंधा नमक को तवे पर लेकर इतना भून लें कि लाल सुर्ख हो जाए और उतार करके ठंडा कर लें। उस चूर्ण की यदि हम छोटे वाली 1 चम्मच गुनगुने पानी से सेवन करने के बाद 1 चम्मच अजवाइन को खूब चबा चबा करके खा लें और लेट जाएं। हमको पसीना आएगा, पसीने के आने के बाद किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन होगा उससे हमको मुक्ति मिलेगी। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई रहता हो, ऐसे लोग इस प्रयोग की मात्रा आधी कर दें। और साथ ही साथ जिन लोगों को नमक से दिक्कत हो तो इस प्रयोग को ना करें। लेकिन यह प्रयोग एक बार के प्रयोग करने से ही अपना चमत्कार दिखाता है। दोस्तों, बुखार से बचने के लिए हमारे बाबा जी एक दवा बनाते थे जिसका नाम है सितारी। हर प्रकार के बुखार से, किसी भी प्रकार का बुखार हो, निश्चित रूप से मुक्ति मिलती है। बुखार के साथ साथ जुखाम हो, सिर दर्द हो, जाड़ा लगता हो, माइग्रेन रहता हो, उसमें भी यह प्रयोग बहुत लाभ देता है। और हम आपको नित्य नई जानकारियाँ देते ही रहते हैं। हमारा YouTube चैनल आदर्श आयुर्वेदिक जरूर आप फॉलो करें,
सब्सक्राइब करें और उसका बेल आइकन ज़रूर प्रेस कराएं। दोस्तों, मैं निःशुल्क परामर्श हेतु आपसे हर समय उपलब्ध रहता हूं। आप कभी भी ऑनलाइन ऑफलाइन मेरे से संपर्क कर सकते हैं। आपको निश्चित रूप से आंसर मिलेगा और कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद।